रोम रोम भाइयों। डॉक्टर साहब जल्दी चलिए। हट साला, तू फिर आ गया। हम तुमको बताए थे ना कि तुम्हारा इलाज नहीं कर पाएंगे। अरे नहीं डॉक्टर साहब, वो घर पे हमारा भाई बेहोश हो गया, उसका इलाज करना है। अच्छा ठीक है, चलो हम क्लिनिक होकर आते हैं। अरे नहीं डॉक्टर साहब, क्लिनिक बाद में जाना, पहले घर पे चलो। देखिए डॉक्टर साहब कैसे बेहोश पड़ा है। हट साला, उतर उतर उतर। साला तुम तो अलगे मरे जा रहे हो। जाओ एक गिलास पानी लेकर आओ। पानी ठंड लाना है या गरम? अबे साले। अरे डॉक्टर साहब बड़ा जल्दी होश में ले आए। जलवा है हमारा। अरे डॉक्टर साहब, आप कब आए? खत्म।